إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین, قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے, یوسف علیہ السلام کے قصے کے ذکر میں یہ آیت آئی ہوئی ہے, یعقوب علیہ السلام کے سامنے جب بھائیوں نے آ کر کے یہ بات کہی کہ ان کے بھائی بنیامین کو مصر میں روک لیا گیا ہے, اس موقع پر یعقوب علیہ السلام نے کیا بات کہی اس کو قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا اور کہا, قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل عسی اللہ ان یأتینی بہم جمیعا انہ ھو العلیم الحکیم. یعنی یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ نہیں, مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ تم لوگوں کی کوئی سازش ہے, تمہارے نفس نے یہاں کچھ نیا گل کھلایا ہے جس کی وجہ سے تم آ کر کے یہ بات میرے سامنے پیش کر رہے ہو, اور کہا فصبر جمیل, میرا معاملہ یہ ہے کہ میں صبر جمیل کرتا, میرے لیے کیا ہے صبر جمیل ہے, فصبر جمیل, یعنی اس کا مطلب ہے صبری صبر جمیل, میں صبر جمیل اختیار کروں گا اس پر, عسی اللہ ان یأتینی بہم جمیعا, امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میری ساری اورات کو اکٹھا کر دے گا, سب کو لے کر کے آئے گا, انہ ھو العلیم الحکیم, یقیناً وہی جاننے والا ہے وہی حکمت والا ہے. یہ قرآن کی آیت ہے میرے بھائیو, اس آیت کے اندر صبر جمیل کا ذکر کیا گیا, یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں صبر جمیل کروں گا. صبر جمیل کیا ہے؟ یہ آج کا یہ خطبہ میرے بھائیو انشاءاللہ اسی ٹاپک پر کہ صبر جمیل کیا ہے. جس صبر کو یعقوب علیہ السلام نے اپنایا, یہ صبر جمیل کیا ہے جو ہر ایک انسان کو اپنانا چاہیے, اور خاص طریقے سے ہر مسلمان کی یہ صفت ہونی چاہیے اور ہر مسلمان کا یہ طریقہ ہونا چاہیے کہ اس کے پاس صبر جمیل ہو. تو یہ صبر جمیل کیا ہے؟ اردو میں اگر ہم صبر جمیل کہیں تو خوبصورت صبر. آج کی زبان میں لوگ بہت زیادہ اسمارٹ فون, اسمارٹ کا لفظ یہ استعمال کرتے رہتے ہیں, تو یہ اسمارٹ قسم کا صبر, یہ سمجھیے, تو یہ صبر بھی اسمارٹ ہوتا ہے. تو کون سا یہ صبر ہے
जिसको याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये सब्र जमील और मैं सब्र जमील इख्तियार करता हूं। सब्र के बारे में ये बात पहले से आप जानते हैं, मैं थोड़ा उसे याद दिलाते हुए आगे बढ़ूं सब्र जमील की तरफ कि सब्र के बारे में आप जानते हैं कि सब्र ये अरबी जबान का लफ्ज है, इसके असल माने होते हैं किसी चीज को थाम लेना, रोक लेना। कहते हैं अरबी में असब्र वलीम सा को। जानवर जब भागता रहता है तो आप उसके लगाम लगा करके रस्सी को अपने हाथ में थाम लेते हैं कि ये जानवर भाग न पाए, तो इसको अरबी में इमसाक कहा जाता है। ये सब्र होता है सर अरबी में, किसी चीज को आप रोक लें, जो चीज भाग रही है उसे रोक ले आप, उसे सब्र कहा जाता है। तो इसी से आप जो सब्र अरबी में हम कहते हैं, उर्दू में भी यही लफ्ज इस्तेमाल करते हैं सब्र का, ये होता क्या है? इंसान का नफ्स मेरे भाइयों एक जानवर की तरह से, इंसान का ये नफ्स जो नफ्स अम्मारा कहा जाता है, जिसे यानी वो नफ्स जो इंसान को बुराइयों की तरफ लेकर के जाता है, उभारता है, ये एक समझिए जानवर की तरह से है। इसकी लगाम को हमें खींचना होता है, पकड़ करके रखना होता है। अगर हमने ऐसा नहीं किया तो फिर ये गैर शरई कामों की तरफ निकल जाता है। तो असल इसी को रोकना होता है। इसीलिए कहते हैं कि सब्र ये तीन तरह का होता है। एक किस्म उसकी होती है असब्र अलत्ताती, असब्र अलत्ताती, यानी इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला की इताअत, उसकी फरमा बरदारी और उसके अहकाम की बजावरी, जो भी अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है उसे फॉलो करने में इंसान को परेशानी भी होती है और उसका नफ्स कभी उसके ऊपर आमादा भी नहीं होता है, लेकिन इसके बावजूद भी उस इताअत पर, उस फरमा बरदारी पर अपने कदम को जमाए रखना, ये भी सब्र है। इसको सब्र अलत्ता कहते हैं। मैं अक्सर कहता रहता हूं फजर की नमाज में आप हाजिर होते हैं, समझने के लिए मैं लोगों से यह जिक्र करता रहता हूं यही मिसाल कि फज्र की नमाज में आप हाजिर होते हैं, बड़ी पाबंदी के साथ हाजिर होते हैं। याद रखिए कभी मौसम ठंडा होता है, कभी बारिश होती है, कभी मुख्तलिफ तरह के हालात होते हैं, कभी रात में नींद नहीं आई, देर से सोए, मुख्तलिफ हालात होते हैं इंसान के, और सुबह के टाइम नींद बड़ी मीठी भी होती है, बड़ी अच्छी भी लगती है, और शैतान आकर के थपथपाता भी है कि सो जाओ सो जाओ, अभी है वक्त सो जाओ। ऐसे वक्त में अपना बिस्तर छोड़कर मस्जिद का रुख करना, ये बड़े सब्र का काम, ये सब्र है मेरे भाई, ये सब्र है, और ये सब्र हमसे मतलूब है। इसको कहते हैं सब्र अलत्ता। इस वक्त आप यहां मस्जिद में बैठे हुए हैं, जुमे की नमाज के लिए हाजिर हुए हैं, आपका जो भी काम रहा हो सब जो है काम छोड़ करके आप अल्लाह के लिए मस्जिद में इस वक्त बैठे हुए हैं। हमारे कितने ऐसे भाई होंगे जो हमारे दरमियान बैठे हैं, उनकी उम्र हो चुकी है या पैर में तकलीफ होती है, इतनी देर तक बैठेंगे खुतबा सुनेंगे तकलीफ होती है, लेकिन फिर भी इस तकलीफ को बर्दाश्त किया, किसके लिए? अल्लाह के लिए। तो ये क्या है? सब्र अलत्ता कहते हैं इसको, अल्लाह ताला की इताअत में सब्र करना, कोई भी परेशानी आए तो उसे बर्दाश्त करना। जो जितनी देर भी यहां पर रहेंगे याद रखिए ये भी सब्र है। ये इससे पहले मैंने एक मर्तबा ये चीज देखी, उस दिन मुझे, मेरा ये इरादा था कि जुमे के आखिर में वो बात जिक्र कर दूंगा, लेकिन वो फिर मेरे जहन से बात निकल गई, मैं वो बात कह नहीं सका। आज सब्र की बात आई है, उसका भी जिक्र करता हूं आपके सामने कि कभी क्या होता है, हम आकर के बैठ गए मस्जिद में, पहले से बैठे हुए हैं, बड़े सब्र का काम है,
और इंसान यकीनन ये बहुत सब्र करता है, इसमें कोई शुबहे की बात नहीं है। और ये सब्र उसके लिए अल्लाह ताला के यहाँ बड़े अजर व सवाब की बात है, बहुत अजर व सवाब हासिल करेगा वो उसका। लेकिन खुतबे के दौरान एक भाई ने, वो शायद उन्हें कोई कॉल आ गई मोबाइल में। आजकल हमारी बहुत बड़ी परेशानी ये हमारे मोबाइल भी हैं, जो कि हमारे लिए बड़ी आसानियों का भी जरिया है तो बड़ी परेशानियों के भी उससे मसाइल होते। कॉल आ जाने के बाद वो भाई उठ करके चले गए बाहर, वो कॉल रिसीव करके फिर वापस आए। ये जायज नहीं है, इस मसले को समझना है कि ये जायज नहीं है। सब्र यहां दिखाना होता है। सब्र भी ये है, सब्र अलत्ता, अल्लाह ताला की इताअत पर सब्र करना। इतनी देर तक हमें अपने मोबाइल से सब्र करना है, उसे यकीनन बंद करके रखिए। या अगर गलती से कभी ऐसा हो गया कि नहीं वो आन ही था, हमें पता भी लग गया कि कोई काल आई, चाहे मेरे भाइयों कोई भी काल, उसे रिसीव नहीं किया जा सकता इस हालत में। ये तो हो सकता है कि गलती से अगर हमने उसको ऑफ करना हम भूल गए, या उसको साइलेंट मोड में करना भूल गए, तो जाहिर सी बात है कि जब आवाज आएगी तो सबको डिस्टर्ब होगा। तो उससे बचने के लिए उसी वक्त उसे ऑफ करें या साइलेंट मोड में करें, ये अपनी जगह पर है। ये सिर्फ मजबूरी की वजह से, वरना ये भी जायज नहीं है। खुतबे के दौरान, जैसा कि आप जानते हैं, ये बात बार बार आपके सामने आई है कि सिर्फ और सिर्फ खतीब की बात सुनना होता है और कोई चीज जायज नहीं। आपस में न कोई बात की जा सकती है, न किसी से कोई इशारा किया जा सकता है, न कोई और चीज हो सकती है, सिर्फ और सिर्फ खतीब की बात सुनना। और खुतबा ये सुनना वाजिब है, ये फर्ज है। इसमें कोई गुंजाइश नहीं रखी गई है कि आदमी जो है कुछ बात भी कर ले या इशारा कर ले तो कोई हर्ज नहीं, ऐसा कुछ नहीं रखा गया। अब हमारे वो भाई थोड़ी देर सब्र करते तो जुमे का पूरा सवाब उनको मिलता। सब्र नहीं कर सके, कॉल रिसीव करने चले गए, जुमे का पूरा सवाब चला गया। असब्र अलत्ता कहते हैं इसको, असब्र अलत्ता। मेरे भाई, अल्लाह की इताअत पर सब्र करना। दूसरा होता है सब्र अनिल मासिया कहते हैं उसको, यानी गुनाह के कामों से सब्र करना। आज जो ये फितनों का दौर है, जहां ये सूरत हाल है कि हर आदमी के हाथ में जो स्मार्टफोन के नाम पर जो एक जो है फितनों का ये एक सामान जो उसके हाथ में मौजूद होता है, हर लम्हे हर लहजा उसे गुनाह की दावत देता है। ऐसे वक्त में अपने आप को कंट्रोल में रखना और उस पर सब्र करना, और अल्लाह तबारक व तआला की दी गई इस नेमत को जो कि मोबाइल की शक्ल में हाथ में है, इस नेमत को गलत इस्तेमाल ना करना और गलत इस्तेमाल से अपने आप को कंट्रोल में रखना, अपने नफ्स की लगाम लगा देना, ये भी क्या है? सब्र है। ये सब्र है, रोकना पड़ता है अपने आप को इससे, इसको भी सब्र कहते हैं। सब्र की तीसरी किस्म, आम तरीके से हमारे यहां उर्दू में वही किस्म मशहूर है सब्र की, वो सब्र क्या है? कहते हैं असब्र वाला शदाइदी, असब्र वाला मसाइबी। जो मुसीबतें आती हैं, जो परेशानियां आती हैं, उन मुसीबतों और परेशानियों पर सब्र करना, तकदीर पर ईमान को मजबूत रखना और ये समझना कि जो कुछ भी होता है वो अल्लाह की तरफ से होता है, रब्बुल आलमीन की तरफ से होता है, हमारे रब की तरफ से होता है। जो वो चाहेगा वही होगा, जो उसने चाहा वही हुआ, उस पर सब्र करना, ये भी सब्र की एक किस्म। तो ये सब्र के बारे में थोड़ी सी तमहीद थी जो हमने पेश की। असल क्या बयान करना है? सब्र जमील किसे कहते हैं। सब्र तो मेरे भाइयों लोग कर लेते हैं, लेकिन इस सब्र में भी सब्र जमील चाहिए।
सब्रे जमील के लिए चार चीजें हैं। सब्र में अगर ये चार चीजें पाई जाती हैं तो उसे सब्रे जमील कहा जाएगा। पहली चीज सब्रे जमील की ये है कि जब मुसीबत पहुंचती है आदमी उसी वक्त सब्र करे। मुसीबत पहुंचने के वक्त ही सब्र करे, बेसब्री का मुजाहरा उस टाइम पर ना करे जब ऐन मुसीबत पहुंचने का टाइम है। और उसी वक्त सब्र करना ये बड़ा ही जिगर गुर्दे का काम है मेरे भाई। उस वक्त सब्र करना ये असल बंदे का इम्तिहान होता है। अगर कोई उस वक्त सब्र करता है तो वो साबिर होता है। इसकी एक मिसाल पेश करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा गुजर रहे थे, जा रहे थे आप, एक खातून को आपने देखा कि कब्र के पास वो आंसू बहा रही है, रो रही है। मुसीबत के वक्त में आंखों से आंसू निकल आए ये सब्र के खिलाफ नहीं है, यानी ये सब्र के खिलाफ नहीं है, ये इंसानी फितरत है कि आदमी को जब तकलीफ पहुंचती है तो आंखों से आंसू भी निकल आते हैं, खुशी भी होती है ज्यादा तो भी निकल आते हैं, और जब गम का मामला होता है तब भी ये आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। ये इंसानी फितरत है, ये सब्र के खिलाफ नहीं। लेकिन कोई धाड़े मार मार करके रोए तो ये सब्र के खिलाफ होता है। धाड़े मार मार करके रोना, आवाज के साथ जोर जोर से रोना, वो मतलब होता है धाड़े मार मार के रोना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर रहे थे, खातून को आपने देखा कि वो कब्र के पास रो रही है, जोर जोर से ये खातून जो है रो रही थी। आपने कहा उस खातून से कि सब्र करो, सब्र करो। आपने ताकीद फरमाई कि सब्र करो। मेरे भाइयों, किसी से ये कहना कि सब्र करो जितना ये आसान है, सब्र करना उतना ही मुश्किल काम है। ये कहना बड़ा आसान होता है कि सब्र करो, लेकिन जिसको मुसीबत पहुंची है, जो उस मुसीबत से शिकार हुआ है, उससे पूछो कि उसका हाल क्या होता है उसमें, तो ये खातून भी इन्होंने वही जवाब दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इलैका अन्नी फइन्नका लम तुसब्बि मुसीबती। कहा, भाई साहब अपना रास्ता लो, तुम्हें पता नहीं कि मुझे कैसी मुसीबत पहुंची है। ये कह रहे हो सब्र करो, अपना रास्ता लो। ये उर्दू में तर्जमा करेंगे हम तो ये अरबी की इबारत का यही तर्जमा है। उस खातून को पता नहीं था कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आप कह रहे हैं सब्र करने के लिए। पता नहीं था उसको। आम तरीके से ऐसे मौके पर कोई भी शख्स जो किसी को जवाब देता है, खातून ने वही जवाब दिया। और आम तरीके से ख्वातीन में इस तरह की बेसब्री ज्यादा होती भी है, क्योंकि ख्वातीन भी ये बात सुन रही हैं, इसलिए मैं जो है उनके सामने ये बात जिक्र कर रहा हूं। इस तरह की बेसब्री का मुजाहरा हो जाता है उनसे। बड़ी अजीम ख्वातीन गुजरी हैं तारीख में, जिन्होंने अपने बच्चों की वफात पर ऐसा सब्र किया, ऐसा सब्र किया जो आज तक और क़यामत तक पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है। तो ऐसी ख्वातीन भी हैं। लेकिन यहां मामला था कि उस खातून ने कहा कि आप अपना रास्ता लो, इलैका अन्नी फइन्नका लम तुसब्बि मुसीबती। जो मुसीबत मुझे पहुंची है, भाई साहब आपको पता नहीं है कि क्या मुसीबत है, आप अपना रास्ता लो, मुझे आंसू बहाने दो। जब आप आगे बढ़ गए, आपने उसके बाद कुछ नहीं कहा उस खातून को, और ये एक अच्छी सिफत होती है आदमी की, किसी से उलझने के बजाय जब देखे कि हालात ऐसे हैं तो आगे बढ़ जाना चाहिए। उसके बाद जब उनको बाद में थोड़ा वो होश में रहेंगे तब उनको समझाया जाए तो बात समझते हैं। ऐसे मौके पर लोग जल्दी बात भी नहीं समझते।
जब आप आगे बढ़ गए तब लोगों ने बढ़ करके कहा उस खातून से कि आप ये अल्लाह के रसूल हैं, आप किनसे बात कर रही थी, ये अल्लाह के रसूल हैं, आप इनसे ये बात कह रही हैं कि चले जाओ आप जो है आपको नहीं पता है। औरत को उस वक्त झटका लगा, अल्लाह के रसूल थे ये। औरत फौरन वहां से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर जो है गई, फौरी तौर पर। एक गलती हो गई खातून से, होता है इंसान से गलती होती है, हालात ऐसे होते हैं कि कभी उन हालात की वजह से इंसान ने कोई गलत जो है बात जबान से कह दी, कोई गलत हरकत उससे हो गई। गलतियां होती हैं, गलतियों पे माफी मांग लेना यही बड़कपन होता है किसी का। फौरी तौर पर वो खातून मेरे भाइयों प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आई और कहा अल्लाह के रसूल मैं आपको नहीं पहचानती थी, मैं सब्र करती हूँ। आपने कहा सब्र करो तो मैं सब्र करती हूँ, अब मैं आंसू नहीं बहाऊंगी। तो आपने उस खातून से कहा इन्नम सब्र इंद सदमतिल उला। उसी मौके पर ये मशहूर हदीस का टुकड़ा आपने इसी मौके पर इरशाद फरमाया था, आपने कहा कि सब्र असल में वो होता है जो मुसीबत पहुंचते ही किया जाता है। तो मेरे भाइयों सब्र जमील की पहली सिफत ये है कि मुसीबत जब पहुंचे उसी वक्त आदमी सब्र करे। वो सब्र अल्लाह ताला को नहीं मतलूब है। जिस सब्र का मसला ये है कि जब आंखों के आंसू खत्म हो गए तो आदमी कहे अच्छा मैं सब्र कर लेता हूं, नहीं। अब जब आंखों के आंसू खत्म हो गए तो सब्र नहीं करेंगे तो करेंगे क्या, वो तो सब्र करना ही है उसको। तो वो सब्र सब्र जमील नहीं होता है। सब्र जमील क्या है मेरे भाइयों? सब्र जमील वो है कि जब मुसीबत पहुंचती है उसी वक्त इंसान सब्र करता है, उस वक्त अपने आप को कंट्रोल में करता है। हमारे एक भाई जो इसी मस्जिद के एक मुसल्ली जो है, अभी कल जो है उनकी वफात हुई और उनका जनाजा हुआ, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए और उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए अल्लाह ताला। तो ये मेरे भाइयों अचानक कभी किसी की कोई खबर, इंतकाल की खबर सुनते हैं, बीमारी की खबरें सुनते हैं तो इंसान को यकीनन बड़ी तकलीफ होती है और ऐसे मौके पर सब्र करना होता है। तो सब्र, ये सब्र जमील कब होगा? जब खबर पहुंची उसी वक्त सब्र किया, लेकिन जब मालूम हुआ तब तो सिर्फ सिर्फ आंसू बहाते रहे, रोते रहे, चिल्लाते रहे और बाद में कहें कि अब मैं सब्र करता हूं, तो वो सब्र सब्र जमील नहीं होता। ये पहला मेरे भाइयों है, पहली सिफत है ये सब्र जमील की। दूसरी बात ये है कि वो शिकायत किसी से ना करे अपनी उस मुसीबत की। किसी भी इंसान के सामने अपनी उस मुसीबत का रोना ना रोए बैठ करके, जिससे भी मिलता है अरे बड़ी परेशानी है साहब, वो बड़ी मुसीबत में है, ऐसा होता है। ये बेसब्री है मेरे भाई। सब्र ये है सब्र जमील जो चाहिए कि आदमी को जो परेशानी है अपनी परेशानी सिर्फ अपने रब के सामने जिक्र करे। अपने रब के सामने जिक्र करना है, याद रखिएगा, लेकिन इंसानों के सामने अपनी बीमारी का या अपनी मुसीबत का, अपनी परेशानी का रोना रोना जो है, जिससे भी मुलाकात हो ना बड़ी परेशानी है, कोई पूछे बड़ी परेशानी है। अभी परसों मेरा ये टॉपिक लेने की अहम वजह यही है कि परसों ही एक मस्जिद के पास से गुजर हुआ तो उस मस्जिद में जाना हुआ, उस मस्जिद तो मस्जिद के दरवाजे पे एक साहब, शायद जो है कुछ अपना
लोगों से सवालात वगैरह करते हैं, ऐसा कुछ अंदाज़ा हुआ मुझे, क्योंकि मैं आम तरीके से वहाँ नमाज नहीं पढ़ता हूँ, वहाँ जो है जाने का इत्तेफाक हुआ। उसके बाद पूछ लिया मैंने हाल चाल क्या है सलाम जो कि, तो पूछ क्या हाल चाल है, तो बड़ी परेशानी, शिकायतों का एक लंबा दफ्तर आदमी खोल के बैठ जाता है। इंसानों के सामने परेशानी, कोई इंसान किसी का क्या कर सकता है मेरे भाई? क्या किसी के हाथ में है कि वो किसी की मुसीबत को दूर कर देगा? जब उसके हाथ में नहीं है तो उसके सामने किस बात का रोना है? नहीं, ये सिर्फ अल्लाह के सामने। याकूब अलैहिस्सलाम का सब्र सब्र जमील था, और उसमें ये बात है, कुरान में ये जिक्र है, उन्होंने कहा इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, मेरी जो भी परेशानी है, मेरा जो भी गम है। एक तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को उन्होंने खो दिया, फिर बिन्यामीन का मामला हुआ कि ये भी जो है भाई, जैसा कि जो है उस वाक़े को आप जानते हैं कि मिस्र में ही उन्हें रोक लिया गया, ये जो औलाद की जुदाई का गम था, ये कोई मामूली गम नहीं होता है मेरे भाई, ये कोई मामूली दुख नहीं है, ये कोई मामूली मुसीबत नहीं है। लेकिन क्या कहते हैं याकूब अलैहिस्सलाम, इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, मैं तो अपना जो भी दर्द है अपने इस दर्द को अपने रब के सामने बयान करूंगा, बस किसी इंसान के सामने इसका रोना नहीं रोना है। हाँ, आप खबर दे सकते हैं, ये बात जहन में रखिए कि कभी कुछ चीज़ें होती हैं आदमी उसमें भी हद से आगे बढ़ जाता है तो वो ठीक चीज़, वो चीज़ ठीक नहीं होती है। जो है उसकी खबर आप दे सकते हैं इस हद तक कि हाँ इस वक्त मुझे फीवर है, मुझे ये जो है परेशानी है, वो कह सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, उसकी बात नहीं, लेकिन उसका रोना नहीं रोना चाहिए। हाँ मेरे सर में दर्द है इस वक्त, जरा मैं काम नहीं कर सकता, मेरे सर में दर्द है, कोई हर्ज नहीं, ये कह सकते हैं ये, और ये रोना रोना नहीं कहते, इसको ये है कि आपकी जो हालत है आपने उसे बयान कर दिया किसी के सामने, लेकिन अपनी वो शिकायत, मुझे ये परेशानी, ये परेशानी, ये मुसीबत, ये मुसीबत, ये मुसीबत, सारी मुसीबतें जो है किसी के सामने खोल करके रखते तो इसका कोई फायदा नहीं है जी। ये सारी मुसीबतें अपने रब के सामने रखिए, रात में उठ करके नमाज पढ़िए दो रकात, और उसके बाद अपनी सारी शिकायतें अपने रब के सामने रख दीजिए, क्योंकि वही दूर करने वाला है मुसीबत को, वो सारी शिकायतें दूर कर देगा, उसके सामने उसे रखिए, इंसानों के सामने नहीं, किसी के सामने बयान मत कीजिए। ये सब्र होता है, इसको सब्र कहते हैं। तकलीफ है लेकिन उस तकलीफ को हम बर्दाश्त कर रहे हैं, इतना सब्र कर रहे हैं, इतना सब्र कर रहे हैं कि किसी के सामने उसको जिक्र करना नहीं चाहते। अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में आप जानते हैं कि सब्र अय्यूब ये बड़ा मशहूर रहा, जब कोई मिसाल देता है सब्र की तो कहते हैं अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा सब्र। उनके बारे में कुरान में सिर्फ इतना ही है कि उन्होंने अपने रब से, वो अपनी बीमारी की शिकायत सिर्फ किससे करते थे, अपने रब से करते थे, वो भी इतना ही कि ऐ मेरे रब मुझे ये बीमारी लाहिक है और तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है, तो इस परेशानी से वो रहम करे, अपना अपने रहम करम की बारिश करे तो ये परेशानी भी दूर हो जाएगी, उससे जो है बस इल्तिजा कर। ये सब्र जमील होता है। एक तीसरी चीज जो सब्र जमील में जरूरी है वो ये है कि सब्र करने वाला शख्स, जिसने जो भी मुसीबत है उसको, जो भी परेशानी है, वो सब्र के साथ साथ ये यकीन रखे, ये यकीन रखे, याद रखिएगा ये, कि ये जो मेरी मुसीबत है
अल्लाह ताला इसे ज़रूर दूर कर देगा। ये यकीन रखना, ये ईमान रखना कि ये मुसीबत मेरे रब ने मुकद्दर की है और वही है जो इस मुसीबत को दूर भी करेगा। उससे ये उम्मीद रखना मेरे भाई, ये उम्मीद रखना कि ये मुसीबत दूर हो जाएगी। जिनके यहां ये उम्मीद नहीं होती है कि मुसीबत ये दूर हो जाएगी, मेरे भाइयों, ये होपलेस जिसे कहते हैं आज की जबान में, जो होपलेस हो जाते हैं, उन्हीं का हाल ये होता है कि वो सुसाइड करते हैं और अपने आप को खत्म करने के बारे में सोचते हैं। लेकिन वो इंसान जिसे अपने रब पर यकीन है, उसे उम्मीद है कि उसका रब इस मुसीबत को जरूर दूर कर देगा। ये मुसीबत चाहे कितनी ही सख्त क्यों ना हो, लेकिन मुसीबत की ये रात सुबह में जरूर तब्दील होगी। ये यकीन करें, ये ईमान रखे। वो भी इसी आयत के अंदर मौजूद है जो आयत अभी मैंने पढ़ी। मैं दलील के तौर पर ये तीसरी सिफत वो पेश कर रहा हूं। अल्लाह ताला ने कहा, उसी याकूब अलैहिस्सलाम के किस्से में जिक्र किया, याकूब अलैहिस्सलाम कहते हैं उसके बाद, असल्लाहु अन यातियनी बिहिम जमिया, अल्लाह से उम्मीद है कि मेरे सारे बेटों को इकट्ठा कर देगा। उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। यूसुफ अलैहिस्सलाम का कोई पता नहीं था मेरे भाइयों, छोटे से बच्चे थे। उस वक्त भाइयों ने जो शरारत की थी और उसके बाद तो वो जवान हुए। जवान होने के बाद फिर जेल भी गए। जेल से निकलने के बाद फिर ये 7 साल का मामला, जब उन्हें वहां का फाइनेंशियल मिनिस्टर बनाया गया वहां का, उस वक्त उन्होंने क्या किया है, 7 साल गुजारे हैं तब ये चीजें हो रही हैं, आना जाना जो है। कितनी लंबी मुद्दत गुजर गई, लेकिन बाप हैं, नबी थे, सब्र जमील था, अभी भी अल्लाह ताला की जात से उनको यही उम्मीद है कि मेरे सारे बेटों को इकट्ठा कर देगा। तो हमेशा याद रखिए, ये सब्र जमील वो होता है जिसमें आदमी मुसीबत में होता है तो उसे ये यकीन भी होता है कि मेरा रब इस मुसीबत को दूर करेगा। उम्मीद होती है कि ये मुसीबत दूर हो जाएगी। सख्त से सख्त बीमारी हो, याद रखिएगा, सारे दुनिया के डॉक्टरों ने जवाब दे दिया हो, लेकिन फिर भी ईमान का तकाजा ये है, सब्र जमील का तकाजा ये है कि ऐसे वक्त में एक मोमिन को ये उम्मीद होती है कि उसके रब की तरफ से कोई ना कोई मौजज़ा ऐसा हो सकता है, कोई ऐसी शक्ल हो सकती है कि फिर भी ये बीमारी दूर हो जाए। और कितने ऐसे बीमार गुजरे हैं मेरे भाई तारीख में, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था लेकिन उनकी बीमारी सही हो। अपने रब से उम्मीद रखो, उम्मीद का दामन मत छोड़ो, ये सब्र जमील है। कोई शख्स कितना ही बीमार क्यों ना हो, याद रखिए, इंसान की मुसीबत ये उसके अपने बारे में भी हो सकती है, यानी उसकी अपनी बीमारी को भी लेकर के हो सकती है, उसके अपने किसी अजीज, अपने किसी रिश्तेदार, अपने किसी घर वाले की बीमारी को लेकर के भी हो सकती है। ये बहरहाल एक मुसीबत है, एक परेशानी है। आदमी अपने किसी अजीज को लेकर के, अपने किसी प्यारे को लेकर के एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल जाता है। उसे एक उम्मीद होती है कि अल्लाह ताला इसे सही कर देगा। मुसीबत है, परेशानी है, लेकिन मुसीबत की इस घड़ी में उम्मीद की एक किरण है कि अल्लाह ताला इस बीमारी को दूर। बड़ा सब्र करना पड़ता है, पूछिए उन लोगों से जिनको इस तरह के हालात का सामना है, कितना सब्र करना पड़ता है। ये आसान नहीं है मेरे भाई। हमने आपसे कहा सब्र के लिए नसीहत करना जितना आसान है जब मुसीबत होती है, तो मुसीबत के वक्त में सब्र करना ये असल में वाकई बहुत बड़ी खूबी होती है किसी की, कि
कि वो सब्र कर ले जाता है, और वो भी सब्र जमील। एक आखिरी चीज, आखिरी सिफत उसकी कि सब्र जमील वो होता है जिसमें इंसान सब्र करता है और अपने रब से सिर्फ उम्मीद ही नहीं बल्कि उसे यकीन होता है कि उसका रब इसका भरपूर बदला देगा, बेहतरीन अजर देगा। मेरे भाइयों, बेहतरीन अजर देगा। सब्र करेगा आज इस मुसीबत पर तो कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसे बेहतरीन अजर से नवाजेगा। ये भी ज़रूरी है, ऐसा मामला नहीं है मोमिन का कि चलो सब्र तो सभी लोग करते हैं, हमने भी कर लिया। लेकिन एक मोमिन जो सब्र करता है तो इस यकीन के साथ करता है कि जितनी बड़ी मुसीबत है अजर भी उतना ही ज़्यादा मिलेगा, उस पर सब्र करने पर अजर भी उतना ही ज़्यादा मिलेगा। याद रख लीजिए इस बात को, एक इंसान के लिए उसकी अपनी औलाद बड़ी अजीज़ होती है, बड़ी अजीज़ होती है, यानी उसके अपने नफ्स से भी कहीं ज़्यादा अजीज़ उसकी अपनी औलाद होती है। ये हर कोई जानता है, आप लोग जो है मुझसे बेहतर जानते हैं कि इंसान को उसकी औलाद कितनी प्यारी होती है। ऐसे किसी बच्चे को कोई शख्स अपनी ज़िंदगी में खो देता है, उसकी वफात हो जाती है, उस पर सब्र करता है, सब्र करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उस पर सब्र करने की वजह से उसे जन्नत नसीब फरमाता है। जितना बड़ा सब्र है अजर भी उतना ही बढ़ा दिया जाता है उसका। इसको हदीसों में जिक्र किया गया, मैं वो हदीसें आपके सामने नहीं पेश कर रहा हूं क्योंकि वक्त जो है ज्यादा हो जाएगा, इसलिए सिर्फ इशारा कर रहा हूं। याद रखिए जो है, किसी बाप की औलाद अगर बीमार है, अपनी बीमार औलाद के पीछे वो भी बहुत तकलीफ बर्दाश्त करता है, बहुत तकलीफ उठाता है, और होता है वालिदैन का वो दिल होता है कि वो अपनी औलाद की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर पाते, फिर भी क्या है वो सब्र करता है, सब्र करता है, सब्र करता है, जजा फजा नहीं करता, बेसब्री का मुजारा नहीं करता कि क्या मेरा ही बच्चा मिला था अल्लाह को, इस तरह की बातें जो आम तरीके से औरतें कह देती हैं, वो बेसब्री होती है, सब्र करता है। तो याद रखिए अल्लाह ताला के यहाँ इसका बहुत बड़ा अजर है, जो सब्र जमील करता है अल्लाह ताला के यहाँ उसका बहुत बड़ा अजर है। ये सब्र करना मेरे भाइयों हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। इसी सिलसिले की एक छोटी सी बात आपके सामने एक मिनट में जिक्र करूं, जो हमारे रोज के जो है चीज़ें होती हैं उसके लिहाज से हम रास्ते में जाते रहते हैं, कभी रास्ते में ट्रैफिक की वजह से किसी वजह से रुकना पड़ जाता है, भीड़ है, आगे नहीं बढ़ सकते, बहुत तकलीफ होती है, वो आप सब मुझसे बेहतर जानते हैं क्योंकि मुझे उसका उतना तजुर्बा नहीं जितना आपको है। जब कहीं भीड़ में रश में रुकना पड़ता है बड़ी तकलीफ होती है, उस वक्त आदमी कोशिश करता है इधर उधर कहीं से जो है कुछ करके भागने के लिए, उस वक्त थोड़ा सब्र से काम, सब्र से काम। ये सब्र, ये हमारी जिंदगी के लिए बहुत अहम है, सब्र से काम लें थोड़ा। तो अगर सब्र कर लेंगे तो अल्लाह ताला के यहाँ उस सब्र पर अजर भी मिलेगा। तो ये सब्र जमील की बात थी मेरे भाइयों, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको सब्र जमील अता फरमाए। आमीन। अक़ुल क़ौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिस्सा इल मुमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूर रहीम व रब्बुल हकीम।